हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बना रहे हैं काढ़ा, जो कि होगा बहुत ज़बरदस्त था। और फ्रेंड्स, इसको पीने से आपके जो भी खांसी की प्रॉब्लम है, आपके गला दुखता है सर्दियों में, तो आपकी वो भी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, ये हमने 2 कप पानी के अंदर हमने डाल दिया है 1 चम्मच अदरक। और हमने अदरक को कद्दूकस कर लिया था। और यहाँ पे मैंने कुछ 3-4 मसाले लिए हैं, जैसे कि इसमें आपको मैंने दिखाया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सारे मसाले ऐड कर दिए हैं और अब हम इसको उबलने देंगे। और उबलने के बाद में ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो अब ये हमारा बिल्कुल उबल कर हो चुका है रेडी। और अब हम इसको अपने कप में सर्व कर लेंगे। तो हम यहाँ पर डाल देंगे 1 चम्मच, हमने यहाँ पर इसमें शहद ऐड कर दिया है। और अब हम इसको छान कर इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको घोल देंगे। और फिर ये हमारा पीने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप इसको सुबह में ले सकते हैं और रात में भी ले सकते हैं, और फिर आप दोपहर में भी खाना खाने के बाद में ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बहुत बढ़िया है। तो आई तो फ्रेंड्स, लीजिए, आपका तैयार हो चुका है। और सर्दियों के मज़े लीजिए इस गरम गरम काढ़े के साथ। बेस्ट ऑफ लक।